Hello everyone, and today we are going to understand mechanical ventilatory support. सो इसमें जो पहला टॉपिक है वो है इसका मोड। तो मोड में हम क्या क्या अप्लाई करेंगे? टाइडल वॉल्यूम, रेस्पिरेटरी रेट, FiO2 जिसका मतलब है फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, एंड PEEP दैट इज़ पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर जो कि है 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं टाइडल वॉल्यूम से। टाइडल वॉल्यूम यहाँ पे क्या है? 12 ml पर kg ऑफ बॉडी वेट। सो एवरेज वेट जो है वो 60 kg अगर किसी पर्सन का है तो ये 720 ml होगा। और फिजियोलॉजी में हम ये जानते हैं कि 500 ml टाइडल वॉल्यूम जो होता है, तो जो kg हमने लिया है वो इरिस्पेक्टिव ऑफ फैट वेट ऑफ द पर्सन का है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है इसमें रेस्पिरेटरी रेट। मिनिमम वॉल्यूम क्या होगा इसमें? टाइडल वॉल्यूम इनटू रेस्पिरेटरी रेट। ठीक है, नेक्स्ट है फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन। तो ये यहाँ पे 1 भी हो सकता है, 0.6 भी हो सकता है। अगर 1 होता है, 1 मतलब है 1 मीन्स कि 100% ऑक्सीजन मिल रहा है, एंड 0.6 मतलब 60% ऑक्सीजन मिल रहा है। तो ये एग्जाम्पल के लिए है। नेक्स्ट है PEEP जो कि है पॉजिटिव इन एक्सपिरेटरी प्रेशर। इसका मतलब है कि हमारे पास कुछ बेसलाइन प्रेशर होगा लंग्स में, वॉटेवर इन्फ्लेशन और एक्सप्लेशन होगा, आइदर इंस्पिरेटरी पॉजिटिव प्रेशर हो या एक्सपिरेटरी पॉजिटिव प्रेशर हो। मतलब कोई भी डिजीज़ प्रोसेस की वजह से कोलैप्स्ड हो जाएगी एल्वियोलाई, बट PAP जो होता है वो एल्वियोलाई को हमेशा इन्फ्लेम्ड रखेगा। ठीक है, सो PEP जो है ऑक्सीजन सैचुरेशन ऑफ बॉडी में हेल्प करेगा। तो इसकी वैल्यू यहाँ पे 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O है। अगर उससे ज़्यादा लेंगे तो बॉडी में कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। नेक्स्ट है इसमें ACMV दैट इज़ असिस्ट कंट्रोल मैकेनिकल वेंटिलेशन। सो मान लेते हैं कि पर्सन को डायफ्रामेटिक पैरालिसिस हुई है, तो हम उसको वेंटिलेट कर सकते हैं प्री डिटर्मिनेट रेट पे। मान लेते हैं कि 13 सेकेंड पे पेशेंट के द्वारा वेंटिलेशन डिटेक्ट हो गया है, तो पेशेंट को ये हेल्प करेगा ACMV अप टू 500 ml तक ले जाने में। और जब पेशेंट की वो वैल्यू 500 ml तक पहुंच जाएगी तो फिर ये नॉर्मल एक्सपिरेशन होने लगेगा पेशेंट में। सो ये इसका तरीका है। सो ये एक मोस्ट कॉमन मेथड है, एंड इसके साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो हाइपर वेंटिलेशन, रेस्पिरेटरी अल्कोलोसिस, हाइपोकैल्सीमिया एंड लैरिंगोस्पाज्म, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। बाकी ये मोस्ट कॉमन मेथड है वेंटिलेशन का। नेक्स्ट है इसमें SIMV दैट इज़ सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। तो इसको समझते हैं ऐसे कि अगर कोई पेशेंट है एंड उसको वेंटिलेटर की ज़रूरत है, तो अगर वो जो वेंटिलेटर है वो ये डिटेक्ट कर लेता है कि पर्सन ब्रीथ कर रहा है, तो वो उस पेशेंट को ब्रीथ करने देगा। इफ़र्ट को असिस्ट नहीं किया जाएगा। सो अगर इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो हाइपोवेंटिलेशन, एंड डू नॉट यूज़ इफ़ पेशेंट इन ट्रैकेपनिया दैट इज़ इन वेरी फास्ट ब्रीदिंग, एंड एसिंक्रोनी इसमें देखी जाएगी। तो ये हुआ SIMV दैट इज़ सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। जैसे इसको हम एक डायग्राम से भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं, लाइक AC वर्सेस SIMV। तो जो AC वाला पेशेंट है, जिस पेशेंट पे AC अप्लाई किया गया है, वो उस पेशेंट के लिए बहुत अच्छा है। लाइक अगर उसको कम हो रहा है उसकी ब्रीदिंग रेट, तो उस पर जो वेंटिलेटर अप्लाई किया गया है वो उसको हेल्प करेगा। बट वही जो दूसरा पेशेंट है जिसमें SIMV अप्लाई हुआ है, उसको हाइपोवेंटिलेशन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है इसमें PCV दैट इज़ प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन, एंड इसमें दो चीज़ें आती हैं, बैरोट्रॉमा एंड CTVS दैट इज़ कार्डियोथोरैसिक वेस्कुलर सर्जरी। तो फर्स्ट हम देखते हैं बैरोट्रॉमा। जैसे ऑलरेडी अगर वो पेशेंट को वेंटिलेटर पे है, तो और अगर ये न्यूमोथोरैक्स का केस है, तो हम प्रेशर का लिमिट सेट करना होगा हमको, क्योंकि लंग्स ऑलरेडी डैमेज्ड हैं। नहीं तो वेंटिलेटर फर्दर इंटरफेयर करेगा न्यूमोथोरैक्स वाले कंपोनेंट में। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें CTVS। तो क्या होता है? CTVS में एक ओपन हार्ट सर्जरी है जिससे एक बिग स्कार होता है पर्सन के चेस्ट पे, क्योंकि जब हम वेंटिलेट करते हैं तो इन्फ्लेट होता है, एंड ये इन्फ्लेशन शेयरिंग स्ट्रेस प्रोवाइड करता है स्कार पे, एंड इससे स्प्लिट ओपन हो सकता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए CTVS यूज़ कर सकते हैं।
ठीक है। अब नेक्स्ट है इसमें बेसिक रूल्स ऑफ वेंटिलेशन। तो क्या क्या है बेसिक रूल्स? 6 पॉइंट्स हैं इसमें। टीवी दैट इज़ टाइडल वॉल्यूम 6 ml पर केजी होना चाहिए। पीक प्रेशर 30 सेंटीमीटर H2O के अकॉर्डिंग होना चाहिए। FiO2 ये 0.4 होना चाहिए। SaO2 90% से क्या ज़्यादा होना चाहिए। एंड PO2 60% से ज़्यादा होना चाहिए। PEP 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O के इतना होना चाहिए। तो इस वीडियो में सिर्फ हम इतना ही पढ़ेंगे एंड जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम न्यू टॉपिक डिस्कस करेंगे। थैंक यू।